हाँ भाई हम आज हाजिर हैं पाकिस्तान क्रिकेट की खिचड़ी के बारे में बात करने के लिए कि खिचड़ी बन रही है हमारे यहाँ जब से ये यह हमारे यहाँ न्यू एडमिनिस्ट्रेशन आई है नजम शेट्टी की तो जब से लग रहा है कि पता नहीं क्या क्राम मच गया हमारी क्रिकेट के अंदर ना तो सारी अजीब वरीब ख़बरें आ रही हैं ना बिल्कुल मतलब समझ से आ रही है भिल्कुल, भिल्कुल, भारी, वो क्या रहा है कर क्या रहे और कोई सर पैर नहीं सर क्रिकेट से कोई ताल्लुक़ नहीं है ऐसी खबरें आ रही हैं तो मैंने कहा जल्दी से थोड़ा सा छोटी सी वीडियो बनाते हैं और इस पर रोशनी डालते हैं क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम से क्रिकेट की वीडियो बनाई नहीं है तो मैं चले इस पर ही थोड़ा सा तबसरा कर लेते हैं पहली चीज़ जो हमारी नज़र में आती है जैसी न्यू एडमिनिस्ट्रेशन आती है रमीज राजा जाते हैं तो फौरन के फ़ौरन एक नई चीज़ आ जाती है कि रमीज राजा बोलते हैं कि भाई मेरे साथ जाते हुए मुझे क्यों निकाला पहली बात तो ये वही हमारे आपको पता होगा यू नो क्या बड़ी बात कर रहा हूँ मैं क्यों निकाला तो वो आ गए उन्होंने बोला भाई क्यों निकाला भाई ये तो हमारे ख़िलाफ़ है ये है वो है अब ये भूल गए कि वो खुद कैसे आए थे लेकिन ये कि हाँ चलो जो हमारे मुल्क का निज़ाम है वही हमारे क्रिकेट बोर्ड का निज़ाम है तो इसमें क्या तब्दीली आ सकती है तो खैर तो ये हुआ उनके साथ तो फिर उन्होंने काफ़ी बुरा भला भी कहा सबको और, और साइड में बैठ के अपने चैनल में बैठ के यूट्यूब के उन्होंने बहुत सारी बातें करी यही बोल सकता हूँ और कुछ नहीं तो हमारे बोर्ड ने बोला भाई हम पीछे कैसे हट सकते हैं हम भी नहीं लेके आएंगे आप ऑनलाइन करोगे तो हम भी अकाउंट काम ऑनलाइन कर सकते हैं उन्होंने कहा कि हम हाँ, मिक्की आथर को ना ऑनलाइन कोच बना देते हैं भाई रमीज राजा भाई ऑनलाइन बातें करते हैं ऑनलाइन कोच बनाएंगे लोगों को ये करके उन्होंने भाई डील पूरी कर ली है ऑलमोस्ट कि मिक्की आथर जो है भाई कोच बनेंगे हमारे कोच खैर नहीं बोल रहे वो लोग क्योंकि बहुत ही अजीब टर्म हो जाती है कि कोच कैसे हो सकता है जब एक ऑनलाइन बंदा काम कर रहा है तो कैसे होगा तो लगे क्रिकेट टीम डायरेक्टर बना दिया उन्होंने उनको और उनके साथ वो लेके आए कि हम लोग बहुत ही क्वालिफाइड जो है हम लोग लेके आएंगे आ, कोचिंग स्टाफ लेके आएंगे तो उन्होंने फ़ौरन कॉन्टैक्ट किया किस को यासिर आरफात को जो बहुत ही उन्होंने को, काफ़ी कोचिंग की है उन्होंने क्या कहते हैं काउंटी क्रिकेट वगैरह में भी तो काफी टाइम खेलते भी रहे हैं तो उनको उन्होंने कहा अप्रोच किया कि आप आ जाए बॉलिंग कोच और जब मिकी आता नहीं होंगे तो आप होंगे हमारे हेड कोच यार ये चीज तो बिल्कुल अंत हो गई ना कह लो किसे कह लो कि मतलब की क्या मतलब सीरियसली मतलब और कोई नहीं मिला आपको मतलब वो बंदा आपकी जॉब को प्रिफेयर नहीं कर रहा एक काउंटी क्रिकेट काउंटी की टीम को प्रीफर कर रहा है कि मैं भाई वहां रहूंगा वो ये नहीं बोल रहा कि मैं आपके पास जाता हूं उनके लिए मैं ऑनलाइन कोचिंग कर लूंगा नहीं वो उल्टा कह रहा रहे देखिए आपकी टीम की वैल्यू ये है कि एक क्लब क्रिकेट टीम से भी कम है मतलब ये हो गई तो मुझे समझ में नहीं आया कि भाई पीसी भी ने कोई अनाउंसमेंट क्यों नहीं की भाई कि अनाउंसमेंट करते भाई ये जॉब आई है कोचिंग की लोग आए अप्लाई करें और मतलब तो, उस पर फिर इंटरव्यूज़ होते हैं फिर सब चीज़ें होती है प्रोसेस होता है ड्यू प्रोसेस होता है उसमें करते नहीं ये तो लग रहा है कि मुझे अच्छा लग रहा था बंदा यही मुझे अच्छा लगता है हमेशा से मैं इसी को ही लूँगा बाकी जाए तेल लेने तो ये हुआ इस वक्त तो अब समझ में कुछ नहीं आया इस तरह अब जैसे ही उन्होंने ये डिसाइड किया कि भाई ये होने वाला है तो फौरन ही भाई आगे पीछे दाएँ माएं हर जगह से जो है ना जो उम्मीद लगा बैठे थे कि हम बनेंगे कोच हम बनेंगे कोच हम बनेंगे कोच सबकी तरफ से बयान आना शुरू हो गए कि फॉर एक्जाम्पल मिसबा ने बोल दिया भाई ये तो मिकी आता को हायर करना तो पाकिस्तानी तोहिन है पाकिस्तानी क्रिकेट की और अबला अबला बला सब नहीं मतलब एक्स वाइज जी शायद आफ्री से लेके हर बंदे ने बुराई की कि मतलब ये तो गलत चीज़ और समझ समझ सकते हैं कि गलत चीज़ है मतलब कि ये चीज़ समझ से बालतर है कि इतनी बड़ी टीम के लिए आप एक बंदे को हायर कर रहे हैं जो कह रहा है कि मैं आपकी टीम के पास नहीं आ सकता क्योंकि मुझे कॉन्ट्रैक्ट है मेरा छोटी टीम के साथ इसलिए मतलब समझ में नहीं आएगा मुझे किसी और को ले लो भाई जब तक चलो ये हो गया उसके बाद फिर उन्होंने एक नया डिसीजन लिया एक बंदे के साथ जो मेरी जो पूरे वक्त रोता रहता था मुझे क्रिकेट में क्यों नहीं मुझे टीम में क्यों नहीं खिला रहे मुझे टीम में क्यों नहीं खिला रहे मुझे टीम में क्यों नहीं खिला रहे वो एक हमारे थे कामरान अकमल भाई उनको उन्होंने बोला कि तुम रोते हो चलो हाँ तुम्हें तो काम हो तुम रोना बंद कर दो हम तुम्हें सिलेक्शन कमेटी में डाल देते हैं अरे भाई हो क्या रहा है कर क्या रहे हो भाई वो बंदा अभी क्रिकेट खेल रहा है राइट right? अपने डोमेस्टिक में क्रिकेट खेल रहा है उसको आपने बना दिया फॉरन ही के क्रिकेट के अंदर आपने सिलेक्शन कमेटी में डाल दिया उठा के आपने समझ से बाहर है भाई कैसे हो सकता है कोई लीन पीरियड तो भाई आप रिटायर हो गए दो साल हो गए हो तीन साल हो गए हो ताकि आपका एक डिस्टेंस तो आ चुका हो प्लेयर्स के साथ अब यहाँ आप बिल्कुल प्लेयर्स के साथ बहुत ही क्लोज है तो आपको बना दिया तो अब आप क्या हल होगा हमें नहीं पता अब देखने वाला है और सात साल होने लगे और भाई कुछ नहीं कामरान भाई और ना रो आप फिक्र ही ना करो हम जो है आपको जूनियर टीम जो है ना चेयरमैन बनाए थे कमेटी का बस कानी खत्म अब आप खुश हो जाओ बस नहीं करे खुशी कर दिया उनको भाई तो अब जब ये सब चीजें हो ही रही थी साथ में तो साथ में जो है जो हमारे यहाँ पंजाब की गवर्नमेंट अरे भाई कैसे कैसे हो सकता है कि आप ऐसा कर दे कामरान नकबल को बना दो और हम कुछ ना करें वहा भाई ऑस्ट्रेलिया में क्या खेल लो यहाँ आओ हम आपको स्पोर्ट्स मिनिस्टर बना रहे पंजाब का तो <laughs> यार हद हो गई वो क्रिकेट वहां खेल रहा है अभी उसके चांसेस है कि वापस टीम में आ सकता है सब कुछ है नहीं नहीं नहीं, नहीं तुम तुम क्रिकेट छोड़ो तुम यहाँ आओ पंजाब बोर्ड के मिनिस्टर बनो <laughs> वो बन भी गए वो आ भी गए भाई भाई, भाई क्या कह भाई किसको बुरा लगती खाती खाती हुई चीजें फिर बाकी जो छोटे छोटे मोटे जो हमारे प्लेयर्स हैं तो उनके लिए भी कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए तो हमारे यहाँ जो है उन्होंने नसीम शाह को जो है डी बना दिया एक कोई बात नहीं चलो यार अच्छा बच्चा है पप्पू बच्चा लगता है तो चलो ठीक है बना दिया डीएसपी बना दिया उनको मैं क्रिकेट से कोई ताल्लुक नहीं अभी तक जितनी बातें की ना मैं क्रिकेट से कोई ताल्लुक नहीं इन सब चीजों का <laughs> तो फिर एक और चीज़ आज थी वो अभी आजकल बड़ा सीजन चला हुआ है ना हमारे यहाँ सर्दी होती है सर्दी पता है आपको गर्मी निकालनी है तो आपको शादी का शादी के सीजन छोड़ जाता है हमारे यहाँ तो शाहन शाह की शादी के सीजन चल रहा है तो वहां लोगों के मसले मसले भाई वो क्यों नहीं आया भाई फुप्पो वाली बात है ना यार वो नहीं आया उसने क्यों मना कर दिया वो कहाँ रह गया उसने कुछ बताया नहीं वो सब लोग तो आ गए थे ये नहीं आया था अब इसे वसीम भाई नहीं आया वसीम अक्रम नहीं आया भाई वो नहीं आया नहीं आया भाई जाने बेचारे को बोलना पड़ा अपने ट्विटर पर आके भाई मैं बिजी था मेरे कोई काम वाम भी है मेरा कोई तो सॉरी मैं नहीं आ सका लेकिन आपको उबारा को फिर वो बोल अरे ऐसे क्या हमारे वजीरजम क्यों नहीं आए फिर मतलब वो तो शाहिद आफरी के बच्चे दोस्त है वो क्यों नहीं आया यार हद होती है यार कोई शादी ना हो गई तो नहीं क्या हो गया कौन सा फंक्शन हो गया थाला ये कि सबको बुलाना जरूरी है और सबको आना जरूरी है कोई काम धंधा ना करे बस सबके अखबार में उठा के ये पढ़ा हुआ पूरा फिर इसके बाद फिर न्यूज आ जाती है फौरन ही उसके बाद अः के हमारे जो पीसी है वो दुश्मनी निकालने में लग गया कह रहे हैं भाई रमीज राजा भाई आप सॉरी करो पता नहीं ऐसा है कि नहीं है वो बोलते हैं भाई माफी मांगो वरना तो आपको आप टाई टाइ खुश कर देंगे आपको हम आपको हम कमेंट्री भी नहीं कराएंगे हमसे कुछ काम ही नहीं कराएंगे आपसे आप, आप फारिग आदमी हो गए आप अपना यूट्यूब चैनल चलाओ बस तो उन्होंने जो है इल्जाम लगा दिया क्या कहते हैं रमीज राजा साहब ने अपने अपने यूट्यूब चैनल जाके भाई मुझे तो कमेंट्री पैनल में भी रखा मुझसे दुश्मन ही निकालना है मुझसे बोले माफी मांगो पीसी से पीसीबी ने बोल दिया भाई ऐसी कोई वही बात नहीं है ऐसे कोई जो बातें कर रहे हैं सारी फजूल की बातें कर रहे हैं ऐसा कोई कोई चीज़ नहीं है और आ, हमारा जो पैनल था हमने अनाउंस कर दिया है और वो जो कोई कमेंट्री करेगा इनको बहुत शौक़ हो रहा है तो कमेंट्री अपने यूट्यूब चैनल पे करें जाके तो भाई ये आज तक की स्टोरियाँ थी हो रही थी बहुत ही क्विकली बताइए मैंने आपको और बस लास्ट में बस एक खबर जो है वो क्रिकेट की है कि हमारा पी स्टार्ट होने वाला है तेरह फरवरी से यानी कि हाँ तकरीबन नौ दिन के बाद जो मुल्तान सुल्तान और लाहौर कलंदा के बीच में होगा मुल्तान स्टेडियम में तो बहुत ज़बरदस्त बात है वो स्टार्ट हो रहा है और अभी शायद आज कल में शायद कोई एग्जिबिशन मैच भी था जलमी का और कोयटा का तो वो भी काफ़ी सुना था काफ़ी हाइप क्रिएट हुई है काफ़ी ग्राउंड वगैरह में काफ़ी अच्छा काम वाम हुआ है रास्ते वगैरह सही से उन्होंने किए हैं और टिकट वगैरह सोल्ड आउट था सब कुछ ही हाउसफुल वो था उसका तो बहुत अच्छा होगा तो क्रिकेट की तरफ वापस आ रहे हैं हम लोग सारी जो फालतू की न्यूज़ से आगे निकले हैं थोड़ा सा और जो लोग काम पे लग गए हैं वो लग जाएं सही से यार काम करें क्योंकि वर्ल्ड कप आने वाला है और जो नहीं लगे हैं भाई कुछ और काम ढूंढ लो जब तक यार इलेक्शन आने वाला इलेक्शन आएगा नई एडमिनिस्ट्रेशन आ जाएगी फिर दोबारा आ जा रहा है कोई मसला थोड़ी है कोई बड़ी बात थोड़ी है तो इसमें टेंशन की क्या बात है छः महीने की बात है बस और कुछ थोड़ी है तो बस अल्लाह अल्लाह करो छः महीने तक और बाकी जो है आने वाले दिन आपको खुद ही हरियाली लेके आएंगे बस अपना ख्याल रखिए और लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए और कमेंट करिए कोई चीज़ सवाल जवाब आपके पास हैं तो मुझे ईमेल करिए मिस्टर सा पता एट जी मेल जी मेल डॉट कॉम पर बहुत ख्याल रखिएगा